मॉर्निंग सेकेंड क्लास। गुड मॉर्निंग। आनंदिका हिंदी। आज़ादी पक्षी न्यू चैप्टर आपका है ये। आज़ाद पक्षी और पाठ है 11। पाठ आपका क्या है 11 और नाम क्या है आज़ाद पक्षी। देखिए ये सब क्या है पक्षी हैं। चलिए इनके बारे में पढ़ते हैं। पेड़ों की ऊंची डालों पर बैठे पक्षी गाते हैं। तुम्हें ज्ञात अपनी बोली में क्या संदेश सुनाते हैं। पेड़ों की ऊंची डालों पर बैठे पक्षी गाते हैं। पेड़ की ऊंची जो डाल है उस पर बैठकर पक्षी गाते हैं। तुम्हें ज्ञात अपनी बोली में क्या तुम्हें मालूम है या तुम्हें जानकारी में है कि ये क्या संदेश सुनाते हैं या क्या कहना चाहते हैं। तो इसका मतलब है कि पेड़ की ऊंची डाल पर ये पक्षी बैठे हुए हैं और तुम्हें मालूम है कि क्या संदेश ये सुना रहे हैं। कौन सा संदेश ऐसा है जो ये बताना चाहते हैं। देखिए बैठे पक्षी प्रेम प्रीत की रीत हमें सिखाते हैं। सब मिलजुल कर रहते हैं, सब मिलजुल कर खाते हैं। ऐसे देखिए बैठे पक्षी प्रेम प्रीत की रीत हमें सिखाते हैं। जो पेड़ पर बैठे जो पक्षी हैं वो हमें प्रेम प्रीति की रीत हमें सिखाते हैं। मतलब प्रेम करने का, एक दूसरे से प्रेम करिए, मिलजुल कर रहिए, ये तरीका हमें सिखाते हैं कि किस तरीके सभी पक्षी एकजुट होकर रहते हैं। और सभी पक्षी देखा होगा आपने पक्षियों को, कोई भी पक्षी जैसे कबूतर हो या तोता हो, कौवा हो, तो एक अगर कौवा कहीं पर अगर कुछ खा रहा तो उसको देखते ही धीरे धीरे करके इकट्ठे हो जाते हैं। बहुत सारे कौवे या कबूतर पक्षी वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं और दाने को चुनकर वो खाने लगते हैं। लेकिन एक दूसरे से लोग न लड़ाई करेंगे न झगड़ा करेंगे। तो कहने का तात्पर्य ये है कि ये पक्षी हमें इसी तरीके मिलजुल कर रहने को सिखाते हैं कि हमें सब लोगों से मिलजुल कर रहना चाहिए और मिलजुल कर हर चीज़ या हर खाने को शेयर करके खाना चाहिए, मिलकर खाना चाहिए। ठीक है, हमें यही प्रेम दिखाते हैं, यही प्रेम प्रीति की रीत हमें सिखाते हैं। यही तरीका है, ये पक्षी हम लोग को प्रेम करने का यही तरीका सिखाते हैं कि हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, एक दूसरे से प्रेम करना चाहिए। ठीक है, ये देखिए रहते जहाँ वहीं वे अपनी दुनिया एक बनाते हैं। आसमान ही घर है उनका जहाँ चाहते जाते हैं। आज़ाद पक्षी हैं ये। रहते जहाँ वहीं पे अपनी, वे जहाँ पर रहते हैं वहीं अपनी दुनिया बना लेते हैं और आसमान ही उनका घर है। आसमान जब उड़ते हैं और जहाँ उनकी इच्छा होती है वो वहाँ वहीं चले जाते हैं, वहीं अपना घर बना लेते हैं। और कहने का मतलब आप जहाँ भी जाइए, किसी से भी मिलिए तो वहाँ मिलजुल कर रहिए और हर जगह अपने आप को एडजस्ट करने की सोचिए। रहते जहाँ वहीं वे अपनी दुनिया एक बनाते हैं। जहाँ भी रहते हैं वो अपनी दुनिया अपना मिलजुल कर वो रहने लगते हैं, अपनी ही दुनिया बना लेते हैं। आसमान ही घर है उनका जहाँ चाहते जाते हैं। जहाँ उनकी चाह होती है, जहाँ उनकी इच्छा होती है वहीं ऊपर जाते हैं। इसी को कहा गया है बच्चों आज़ाद पक्षी। ये आज़ाद पक्षी हैं, जहाँ उनकी इच्छा होती है वहीं जाते हैं और आसमान में उड़ते हैं, वही उनका घर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। इनके मन में लोभ नहीं, पाप नहीं, लालच नहीं। जग का सारा माल हड़प कर जीने की भी चाह नहीं। कहने का मतलब ये है इनके मन में ना तो लोभ है, ना पाप है, ना लालच है। जग का सारा माल हड़प कर जीने की भी चाह नहीं। उनके अंदर ये भी नहीं धारणा है कि
हम सब कुछ हड़प लें या सब कुछ ले लें और हड़प कर जिएं, ये इनकी चाह नहीं है। वो ये नहीं चाहते हैं, उनके अंदर लालच नहीं है, आज़ाद पक्षी हैं वो। इसी तरीके बच्चों, आप लोग को मिलजुल कर इसी तरीके रहना चाहिए जैसे पक्षी रहते हैं। मिलजुल कर खेलना चाहिए, मिलजुल कर आपको रहना चाहिए। मन में लोभ नहीं, लालच नहीं लाना चाहिए और पाप नहीं लाना चाहिए। जैसे पक्षी रहते हैं उसी तरीके आप लोग को भी रहना चाहिए। तो बच्चों, ये आपको जो है ये कविता बहुत ही अच्छी है, बहुत ही प्यारी है। इसको आप अच्छे से लर्न करिएगा, रीडिंग करिएगा। बहुत सुंदर कविता है ये। फिर से हम रीडिंग करेंगे। पेड़ों की ऊंची डालों पर बैठे पक्षी गाते हैं, तुम्हें ज्ञात अपनी बोली में क्या संदेश सुनाते हैं। बैठे पक्षी प्रेम प्रीत की रीत हमें सिखाते हैं, सब मिलजुल कर रहते हैं, सब मिलजुल कर खाते हैं। रहते जहाँ वहीं वे अपनी दुनिया एक बनाते हैं, आसमान ही घर है उनका जहाँ चाहते जाते हैं। इनके मन में लोभ नहीं, पाप नहीं, लालच नहीं, जग का सारा माल हड़प कर जीने की चाह नहीं। जैसे पक्षी होते बच्चों, इसी तरह के छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं, इनके मन में ना लालच होती है ना पाप होते हैं। जैसे पक्षी रहते हैं उसी तरीके आप लोग को भी रहना चाहिए। आगे चैप्टर हम फिर पढ़ाएंगे, तब तक आप लोग रीडिंग करिएगा, साथ ही साथ राइटिंग भी करिएगा। राइटिंग पर विशेष ध्यान देना है आपको। राइटिंग अच्छी होनी चाहिए, कम से कम तो आपको यहाँ से ये 4 लाइन लर्न कर लीजिएगा। ये लर्न करना है और राइटिंग भी करनी है। थोड़ा थोड़ा करते चलिए, आपको अच्छे से लर्न हो जाएगी। ठीक है, एक दिन 4 लाइन करिए, फिर दूसरे दिन 4 लाइन करिए। इसी तरीके आपको ये कविता अच्छे से लर्न हो जाएगी। तो तब तक के लिए बच्चों, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।